एक बकरी को तरबूज बहुत पसंद थे। वह हर वक्त तरबूजों के ख्वाब देखा करती थी। एक दिन उसने फैसला किया कि अब वह अपने खुद के तरबूज उगाएगी। उसने तरबूज के बीज बोए, फिर उन्हें पानी दिया और रोज उनकी देखभाल करती रही। धीरे धीरे कुछ महीनों बाद खेत में बड़े बड़े तरबूज लग गए। वह बहुत खुश हुई और खुशी से नाचने लगी। लेकिन एक दिन बारिश हो गई और सारी जमीन गीली हो गई। एक बहुत बड़ी भैंस आई और बकरी के सारे तरबूज खा गई। बकरी को बहुत ज्यादा अफसोस हुआ और वह वहीं बैठकर रोने लगी। उस बकरी को 1 लाइक और सब्सक्राइब कर दो।